अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट। अस्सलामुअलैकुम। पाक डिफेंस न्यूज़ चैनल की तरफ से मैं आप सबको दोबारा खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की डिफेंस अपडेट चाइना की तरफ से है। तो दोस्तों, जिससे आपको याद होगा कि चाइना ने कहा है कि वो 2030 तक 5 से 6 एयरक्राफ्ट कैरियर को ऑपरेशनल कर देगा, जिनमें से 2 न्यूक्लियर पावर्ड होंगे। तो चाइना की तरफ से अभी इस चीज़ पर ध्यान दिया जा रहा है। जो चाइना के पास इस वक्त लियोनिंग जो उनका एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको अपग्रेड करके पाकिस्तान को बेच दिया जाए, ताकि पाकिस्तान जो है इन एयरक्राफ्ट कैरियर को इंडिया के अगेंस्ट इस्तेमाल कर सके। दोस्तों, आज चाइना के अंदर जो चाइना का डेली अखबार है उसके अंदर ये रिपोर्ट भी शाया की गई थी और कहा गया था कि चाइना जो है अभी कंसीडर कर रहा है कि वो जो लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको अपग्रेड करे और उसको अपग्रेड करने के बाद पाकिस्तान को भेज दे, क्योंकि चाइना जो है वो अपने इंडिजीनियसली बने हुए जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उनको मैन्युफैक्चर कर रहा है और उनको ही अपनी सर्विस फ्लीट में शामिल करेगा। और इसीलिए चाइना अभी जो अपना लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको हो सकता है रिटायर भी कर दें, मगर चाइना इस चीज़ को कंसीडर कर रहा है कि इनको मेजर अपग्रेड करके इनके रडार को और इनके एवियोनिक्स को और इनके वेपन को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे स्टैंडर्ड पर अपग्रेड करके पाकिस्तान को बेच दिया जाए, ताकि पाकिस्तान जो है इनको अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सके। अभी इस बात में कितनी सदाकत है अभी तो कोई पता नहीं, मगर ये एक आर्टिकल शाया हुआ है और इसके अंदर कहा गया कि चाइना भी प्लान कर रहा है, क्योंकि चाइना जो अपनी एयरक्राफ्ट कैरियर की फ्लीट है उसको मजबूत करना चाहता है और इसके लिए वो अपने इंडिजीनियसली बने हुए जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उन पर रिलाई करना चाहता है। क्योंकि जो लियोनिक है ये चाइना ने रशिया से हासिल किया था जब रशिया टूट गया था और उसके पास इतना बजट नहीं था कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर को इस्तेमाल कर सके। तो चाइना ने और इंडिया ने रशिया से उसके एयरक्राफ्ट कैरियर ख़रीद लिए थे, इसलिए चाइना जो है इन एयरक्राफ्ट कैरियर को यूज़ करता है और ये चाइना का इस वक्त इकलौता जो उनका एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर है वो है। और चाइना जो है अब इसको रिटायर करने का सोच रहा है, क्योंकि चाइना चाहता है कि वो अपने बने हुए एयरक्राफ्ट कैरियर को अब इस्तेमाल करे, मगर चाइना जो है वो कंसिडर कर रहा है कि वो पाकिस्तान को बेचे। क्या वाकई में ही पाकिस्तान चाइना का ये लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर हासिल कर लेगा? क्या चाइना पाकिस्तान को डिस्काउंट पे देने वाला है? इन बातों का अभी तक कोई पता नहीं है और शायद हो सकता है फ्यूचर में पाकिस्तान नेवी जो है इस एयरक्राफ्ट कैरियर की हिफाजत के लिए किसी डिस्ट्रॉयर की भी ख़रीदारी करे, क्योंकि पाकिस्तान नेवी को इन एयरक्राफ्ट कैरियर को बचाने के लिए, इनकी हिफाजत के लिए तकरीबन तक 4 से 6 डिस्ट्रॉयर की भी ज़रूरत होगी और हो सकता है बाद में पाकिस्तान चाइना से उसके बनाए हुए डिस्ट्रॉयर ही ले और पाकिस्तान जो है वो ऐसा ही करेगा। तो अभी तक कोई हम तुक्का नहीं मार सकते कि क्या पाकिस्तान वाकई में चाइना का लियोनिंग एयरक्राफ्ट कैरियर ले सकता है। तो दोस्तों, अब तक लेते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके अपनी राय का इजहार ज़रूर दें और बेल आइकन ना दबाना भूलें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, अब तक के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।